ये एक कैट है दोस्तों, ये खरगोश को मारती है। उसके बाद बांध के अपनी गाड़ी पे बिठाल के ये खरगोश को अपने घर ले जाती है। वहाँ पर इसको मारने की तैयारी करती है। खरगोश उठ जाता है। उठने के बाद ये बिल्ली को पेड़ पर बांध देता है और चाकू घिसने लगता है। बिल्ली घबरा जाती है। उसके बाद वो अपने फ़ोन से अपने फ्रेंड को फ़ोन लगाती है, शेर को। शेर उसकी बातें सुनकर गाड़ी पे बैठकर उसकी मदद करने के लिए चल पड़ता है। मगर खरगोश यहाँ एक ट्रक लगा देता है और एक गड्ढा खोदता है, और गड्ढा खोदने के बाद जैसे ही शेर अपनी गाड़ी से आता है तो वो डायरेक्ट उस गड्ढे में गिर जाता है। और फिर खरगोश उस शेर को पकड़कर बांध के और ले आता है घर, और उसके सारे बाल निकाल लेता है और उससे अपने लिए बढ़िया सा एक सूट सिलने लगता है। और सूट सिल जाने के बाद वो बढ़िया उसको पहनता है, और पहनता है तो उसे बहुत ही खुशी होती है। इस तरह से खरगोश